सूखी खांसी को दूर करने के 10 घरेलू इलाज। 1. शहद। शहद अपने औषधीय गुणों के कारण सूखी खांसी के इलाज के लिए एक बेहतर विकल्प माना जाता है। सूखी खांसी को दूर करने के लिए आपको दिन में 3 चम्मच शहद का सेवन करना चाहिए। शहद में ऐसे एंजाइम होते हैं जो खांसी से राहत दिलाते हैं। 2. गर्म पानी। 1 गिलास गर्म पानी में 1 चम्मच नमक मिलाकर सुबह शाम गरारे करने से सूखी खांसी में आराम मिलता है। नमक वाले गुनगुने पानी से गरारे करने से गले का दर्द और खांसी ठीक होने लगती है। 3. काली मिर्च। काली मिर्च दोनों तरह की खांसी को कंट्रोल कर सकती है। इसके बेहद खास गुण सूखी खांसी को भी कम करते हैं। काली मिर्च को पीसकर घी में भूनकर इसके नियमित इस्तेमाल से गले को आराम मिलता है और सूखी खांसी भी ठीक होती है। 4. मसाला चाय। तुलसी, काली मिर्च और अदरक की चाय सूखी खांसी को दूर करने में सबसे अच्छी मानी जाती है। इसके नियमित उपयोग से सूखी खांसी में राहत मिलती है। 5. तुलसी का काढ़ा। सूखी खांसी में तुलसी का काढ़ा बेहद फायदेमंद होता है। इसके लिए तुलसी के पत्तों को अच्छे से बारीक पीस लें। इसके बाद इसमें अदरक और शहद मिलाकर पीने से कुछ ही दिनों में सूखी खांसी ठीक हो जाएगी। 6. अदरक। सूखी या बलगम वाली खांसी में अदरक का इस्तेमाल काफ़ी दिनों से होता आया है। सूखी खांसी को दूर करने के लिए अदरक को पानी में अच्छी तरह उबालकर उसमें 2 चम्मच शहद डालकर काढ़ा बना लें। इसे दिन में 3 बार पीने से सूखी खांसी में आराम मिलता है। 7. हल्दी। सूखी खांसी के इलाज के लिए हल्दी बेहद लाभकारी साबित होती है। हल्दी में कई आयुर्वेदिक गुण होते हैं। सूखी खांसी के इलाज के लिए आधा कप उबले हुए पानी में 1 छोटी चम्मच हल्दी और 1 छोटी चम्मच पिसी काली मिर्च डालकर इसे अच्छी तरह से उबाल लें। इसके बाद इस काढ़े को धीरे धीरे पीने से सूखी खांसी ठीक होती है। 8. नींबू। 2 चम्मच नींबू के रस में 1 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 4 बार पीने से सूखी खांसी में आराम मिलता है। 9. लहसुन। लहसुन एक एंटीबैक्टीरियल पदार्थ है जो गले की खांसी को दूर करने में मदद करता है। लहसुन के इस्तेमाल से सूखी खांसी को दूर करने के लिए 1 कप में 2 या 3 लहसुन की कलियों को उबालें। इसके बाद पानी को हल्का ठंडा होने पर इसमें शहद मिलाकर पीने से सूखी खांसी में जल्द आराम मिलता है। 10. प्याज। आधा चम्मच प्याज के रस में 1 छोटा चम्मच शहद मिलाकर दिन में 2 बार पीने से सूखी खांसी ठीक हो जाती है।